हाय गाइस, कैसे आप सब लोग। आई होप आप सब लोग बहुत ही अच्छे हो। अगर आप एक वायरलेस प्रेजेंटर ढूंढ रहे हो तो दिस वीडियोस इज फॉर यू। आज इस वीडियोस में आपको बताऊंगा कि एक ऐसे प्रेजेंटर टॉर्च आपको चाहिए जिसमें आपको 6 बटन होगा, जिसमें आप अपना अगर आप प्रोफेशनली कहीं पे अगर प्रोजेक्टर के थ्रू, अगर पावर पॉइंट के थ्रू अगर लेक्चर प्रोवाइड करते हो या कोई प्रेजेंटेशन आप ये करते हो तो आपको हर बार लैपटॉप में जाके अप एंड डाउन बटन दबाने का कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि आज जो मैं बताऊंगा एक ऐसे ही मैं वायरलेस वाला बिल्कुल बटन या टॉर्च बताऊंगा जिसके थ्रू आप अपना प्रोजेक्ट को बहुत अच्छा तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हो और इम्प्रेशन बना सकते हो, चाहे ऑफिस में हो, चाहे स्कूल में हो, चाहे कॉलेज में हो, कहीं क्यों ना हो। प्राइस भी बहुत ही सस्ता है एकदम। आज आराम से आप मंगा सकते हो अगर आपको अच्छा लगे तो। मैं इसका रिव्यूज़ करूंगा और इसको बताऊंगा कैसे यूज़ करना नहीं करना। चलिए देखते हैं इसके अंदर क्या है। ओके, चलिए मैं शुरू करता हूं। और लेकिन उससे पहले बता दूं, अगर फर्स्ट टाइम मेरा चैनल देख रहे हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को दबा देना नोटिफिकेशन वाला, सो दैट कि जैसे ही मैं कोई नया वीडियोस अपलोड करूंगा आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएंगे और फटक से जाकर देख लोगे। तो कोई वीडियोस मिस नहीं होना चाहिए और वीडियोस को पूरा देखो तभी जाके समझ में आएगा। चलिए देखते हैं कि अंदर क्या क्या है। मैं इसका पैकेट ओपन कर रहा हूँ। पैकेट बहुत ही टाइट है, ओके, क्योंकि iBall है, अच्छी कंपनी है भाई, ऐसे लोकल तो है नहीं। तो अंदर करीब कुछ ऐसे दिखता है। और इसके अंदर क्या है, लेट मी शो यू। वाओ, पैकेट इज़ वेरी नाइस, रियली जेंटल है। तो ओ माय गॉड, इसमें देखो क्या है, एक छोटा सा सेल है, छोटा सा तो नहीं है, घड़ी का बैटरी जैसे एक सेल है। ये कहाँ लगाना है मैं बताता हूँ। और इसके अंदर एक पाउच है, इस पाउच को मैं ओपन कर लेता हूँ। आई थिंक इसके अंदर जो भी है ये टॉर्च वाला जो अपना वायरलेस बटन है इसी में होगा। आई दिस इज द बटन, सी हाउ इट्स लुकिंग नाइस यार, वेरी फैंटास्टिक। अब इसको यूज़ कैसे करना है, सबसे पहले इसमें मैं बैटरी यूज़ करूँगा। बैटरी करने के लिए पीछे से इसको खोलो दबा के और यहाँ पे लगा दूंगा अपना बैटरी, ये वाला। जैसे ही आप सिंपली घर में घड़ी में बैटरी चेंज करते हो ऐसे ही लगा देना, ओके। और मैं इसका ढक्कन में बंद कर देता हूँ कवर ऊपर से। चलिए कवर कर दिया। ऑन करने के लिए सबसे साइड में जो बटन है देखो, जैसे मैंने 6 बटन बोला था, देखो 1 2 3 4 5 एंड 6 वॉल्यूम। अगर वीडियोस कोई चल रहा है कंप्यूटर में उसको आप ऑफ मतलब इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हो, जैसे मोबाइल में साइड में होते हैं, देखिए। और इसको ऑन करने के लिए साइड में ऑफ एंड ऑन बटन है। अब इसको देख लीजिए एक बार अच्छे से। ऑन और ऑफ बटन के मैंने ऑन कर दिया। जैसे मैं ऑन कर दिया, आप यहाँ से देखो, मैं कोई भी अगर प्रेस करूँगा तो देखियो, देखो, आई होप आपको ये दिख रहा होगा ना। दिस इज कॉल्ड लेजर। ये लेजर जो है 100 मीटर तक इसका रेंज है। आप मैं कहीं भी करके इसको दिखा सकता हूँ। मैं कहाँ दिखाऊँ, मैं ये देखिए, आई होप आपको दिख रहे होंगे, कहीं भी करो इसको दिख रहे होंगे। और उसके बाद अगर आप ये अप एंड डाउन बटन करोगे, आपके प्रेजेंटर में जो आपके स्लाइड्स है, जो प्रेजेंटेशन आपने बना रखा होगा कंप्यूटर में, स्लाइड्स में 1 2 लेफ्ट राइट के लिए ये बटन आप यूज़ कर सकते हो। लेकिन बहुत ही पावरफुल है और पेन जैसे आप अपना यहाँ लगा सकते हो। फिलहाल मेरा इसमें बटन जेब है नहीं, लेकिन आप लगाने के लिए पूरा इसमें वो है, मतलब यहाँ पूरा मतलब अरेंजमेंट है, अपना जेब में पेन जैसे लगा सकते हैं। और iBall लिखा हुआ, बहुत अच्छा कंपनी का। और मैं अगेन आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए, बहुत अच्छा है, एकदम बहुत बढ़िया है और ये यूज़ कर सकते हो, सिंपल है। अब मैं जाके आपको कंप्यूटर में बताऊंगा कि कैसे ये यूज़ करना। वीडियोस को देखते रहो और पूरा देखो तभी जाके समझ में आएगा। प्राइस बिल्कुल जेन्युइन है। दिस इज द प्रोडक्ट। इस प्रोडक्ट के बारे में मैं बात कर रहा था आपसे। ये बेसिकली iBall PresenTourch C9 वायरलेस प्रेजेंटर, LED वाला है, फ्लैश लाइट टॉर्च है। इसमें लुक्स वाइज देखो कितने जेन्युइन है और एकदम बढ़िया सा लग रहा है एकदम। देखिए लुक वाइज वेरी नाइस, एकदम स्लिम, एकदम पतला सा एकदम, और लाइट वेटेड है। और इसका जो प्राइस है अभी चल रहा है 1497 का है ना। इसका टोटल जो प्राइस था 3000, लेकिन आफ्टर डिस्काउंट अभी डील चल रहा है, आप करीब 1500 रुपये सेव कर सकते हो अगर अभी परचेस करोगे। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आपको परचेस करना है यू कैन गो फॉर इट। और बिल्कुल स्लिम है, लाइट वेट है, मैग्नेटिक है और 6 बटन्स है। और येलो LED प्लस लाइट तो है ही है, जो मैंने दिखा दिया। दिस इज पीछे वाला, ये जो पीछे वाला जो लाइट्स है ये प्लस का है। छोटा सा इन्फॉर्मेशन आपको देना था, इसका वेट भी मैं आपको बता देता हूँ, आप देख के हैरान हो जाओगे। वेट ओनली 22 ग्राम्स, यस ओनली 22 ग्राम्स। और आई होप इस वीडियोस में कुछ ना कुछ आपको इन्फॉर्मेशन मिला होगा। अगर मिला होगा तो जरूर वीडियोस को लाइक कर देना और फर्स्ट टाइम चैनल में तो सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। और थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियोस। मिलते हैं एक नया वीडियोस में, तब तक जय हिंद।